मित्रों, पश्चिम बंगाल में जो रेल दुर्घटना हुई है, उस हादसे में प्रभावित होने वाले लोगों को, जिनकी मृत्यु हो गई है, उनके परिवारों को अनुग्रह के रूप में 2 लाख रुपए दिया जाएगा और जो गंभीर रूप से घायल हो गए हैं उनको 50,000 रुपए सहायता राशि के रूप में प्रधानमंत्री सहायता कोष से दिया जाएगा। तो अब आप ये सोच लीजिए कि यही है आपके जान की कीमत।